दोस्तों ये डब्बा देख के आपको शायद पता चल जाएगा कि ये कौन सा फ़ोन है। जी दोस्तों, ये है Redmi 11 Pro Plus 5G। दोस्तों इस फ़ोन में मुझे जो प्रॉब्लम आया है, जब भी मैं चार्जिंग डालता हूँ भी हो जाता है चार्जिंग ऑटोमेटिकली डिस्कनेक्ट, क्योंकि इसका जो पोर्ट दिया गया है बहुत ही लूज़ हो चुका है। और इसके कारण जब भी फ़ोन का चार्जर को मैं इमरजेंसी के लिए कैरी करके लेके जाता हूँ, तब भी हमारे दोस्त लोग बोलते हैं कि आप दो ना। तो यही है मेन कारण कि आपका फ़ोन का चार्जर आप किसी को इमरजेंसी के लिए देते हो, तो आपको तो शायद स्टार्टिंग में पता नहीं चलेगा, लेकिन धीरे-धीरे आपको पता चल जाएगा कि उसमें आखिर हुआ है क्या। तो बहुत सारा फ़ोन है कि जिसका सी टाइप चार्जर लगते तो है, लेकिन उसका जो पोर्ट है वो थोड़ा छोटा-बड़ा रहता है। आपका जो मेन ओरिजिनल चार्जर है ये आपको दे देते हैं धोखा। आप भी परेशानी में पड़ जाते हो जिस तरीके से मैं पड़ा हूँ। तो इसी के लिए मैं गया था दुकान में इसको चेंज करने के लिए। तो दुकान वाले ने बताया कि ओरिजिनल अगर चेंज करो तो 800 रुपया लगेगा, और अगर लोकल लो तो 400 रुपया लगेगा। तो ये बहुत ही ज़्यादा कॉस्ट है। तो उसके लिए मैं सीधा गया हूँ मोबाइल पार्ट्स का दुकान में, और वहाँ पे जाके मैं पूछा हूँ चार्जिंग पोर्ट का पूरा बोर्ड कितने में मिलेगा। तो वहाँ पे मुझे पता चलता है कि 250 रुपीज़ ऑनली। तो साथ ही साथ और एक बात याद आया कि मेरा फ़ोन का जो साउंड है ये भी काफ़ी हद तक कम हो चुका है, क्यों ना इसको भी चेंज किया जाए। तो उसके लिए मैं दोनों कंपोनेंट को खरीद लिया हूँ। तो चलिए दोस्तों, आज इस दोनों कंपोनेंट को करेंगे रिप्लेस, और आपको भी दिखाएंगे कि किस तरीके से इसको रिप्लेस किया जाता है। अगर आपके साथ भी ऐसा कुछ होता है तो आप भी घर बैठे बैठे आराम से इसको रिप्लेस कर सकते हो, अगर आपको मोबाइल रिपेयरिंग के बारे में छोटा मोटा नॉलेज है तो। दोस्तों देख सकते हो ये 11 Pro Plus 5G है, और इसमें चार्जिंग पोर्ट में जैसे ही इसको कनेक्ट करता हूँ ये बहुत ही ढीला पड़ जाता है। और चार्जिंग एडाप्टर भी आप देख सकते हो ओरिजिनल है, लेकिन यहाँ पे चार्ज नहीं कर सकते हो ठीक तरीके से। और साउंड प्रॉब्लम जो बताए थे, तो यहाँ पे एक सॉन्ग प्ले करेंगे। सुन सकते हो कितना धीमी आवाज़ है। तो उसके लिए सबसे पहले फ़ोन को स्विच ऑफ करेंगे, और उसके बाद बैक पैनल को ओपन करेंगे। यहाँ पे सिम ट्रे को भी निकालना है, क्योंकि बिना सिम ट्रे निकाल के बॉडी को ओपन नहीं कर सकते हैं। देन यहाँ पे बैक साइड ग्लास है। तो अभी आप देख सकते हो इस ग्लास का ऊपर एक लेमिनेशन है, मतलब स्टिकरिंग किया है। तो इसको हीट करने के बाद ही इसको ओपन कर सकते हैं। हीट करने के बाद दोस्तों देख सकते हो मेरे पास एक कार्ड था। तो यहाँ पे ये देख सकते हो पीवीसी कार्ड है, इसको फाड़ नहीं सकते हो इतना इजी तरीके से। तो इसका मदद से इसका जो बैक पैनल है इसको ओपन करेंगे। बहुत लोग कोशिश करते हैं कि ब्लेड का मदद से। दोस्तों अगर आप ब्लेड का मदद से करते हो तो अंदर की तरफ से इसका कलर निकलने का चांसेस है। तो धीरे धीरे यहाँ पे बैक पैनल को ओपन करेंगे, और जहाँ पे रुक जाएगा वहाँ पे फिर से हीटिंग करेंगे। दोस्तों यहाँ पे बहुत ही ध्यान रखना पड़ेगा कि ग्लास को ज़्यादा हीट नहीं करना है। अगर आप ज़्यादा हीट करते हो तो यहाँ पे ग्लास ब्रेक होने का भी चांस रहेगा। तो उसके लिए बहुत ही ध्यान से इस काम को करना पड़ेगा। तो देख सकते हो यहाँ पे इस बैक पैनल ओपन हो चुका है, और ये फर्स्ट टाइम ओपन किया हूँ। जैसे कि देख सकते हो यहाँ पे एक सील भी है। ये सील हर फोन में आपको देखने को मिल जाएगा, कंपनी का लोगो के साथ आता है। तो चलिए फटाफट इस सारा स्क्रू को खोल लेता हूँ। यहाँ पे सारा स्क्रू को खोलने के बाद साइड बम्पर को हटाना है फ़ोन का बॉडी से। तो चलिए फटाफट इसको अलग कर लेते हैं।
साइड बम्पर हटाने के साथ साथ यहाँ पे एक छोटा सा कनेक्टर आपको देखने को मिलेगा जो कि हमारा फिंगर सेंसर का है। तो इसको सबसे पहले ओपन करना है क्योंकि दोस्तों ये हमारा साइड बम्पर के साथ ही अटैच रहता है। तो यहाँ पे भी थोड़ा सा ग्लू लगा हुआ है, तो धीरे धीरे करके इसको भी निकाल लेंगे। तो देख सकते हो यहाँ पे पूरा बॉडी अभी अलग हो चुका है। देन हमारा चार्जिंग बोर्ड या फिर आप सब बोर्ड भी बोल सकते हो, तो इसको रिप्लेस करना है। तो रिप्लेस करने से पहले यहाँ पे देखिए और एक कनेक्टर आपको देखने को मिलेगा, तो इसको भी अलग करना है। तो देखिए कुछ इस प्रकार से इसको अलग कर लिया हूँ और यहाँ पे 2 एंटीना का वायर देखने को मिलेगा, तो इसको भी धीरे धीरे करके हटा लेंगे। और उसके बाद हमारे जो सब बोर्ड है ये निकल के बाहर की तरफ आ जाएगा। तो उससे पहले स्पीकर को भी खोल लेंगे, जो कि आपको बताया था कि स्पीकर से बहुत ही साउंड कम आ रहा है। तो देखिए यहाँ पे साइड से स्पीकर को इस प्रकार से निकाल दिया हो। तो यहाँ पे देखिए हमारा सब बोर्ड भी निकल के आ चुके हैं। तो नया सब बोर्ड आपको देखने को मिलेगा थोड़ा सा अलग कलर में। तो अभी देखिए ये थोड़ा सा ग्रीन कलर में आता है, लेकिन काम दोनों का सेम है। तो एक कंपनी का है और ये डुप्लीकेट है, ये तो आपको पता चलेगा ही। तो उसके लिए यहाँ पे कलर का थोड़ा सा मिसमैच है। तो यहाँ पे देखिए चार्जिंग कनेक्टर में एक पुराना बोर्ड में रबर लगा हुआ था, उसको भी निकाल के नया बोर्ड में डाल देंगे और उसके बाद फिक्स करेंगे। तो जिस प्रकार से इस बोर्ड को खोला था उसी प्रकार से यहाँ पे डाल देंगे और उसके बाद नया स्पीकर डालना है। तो चलिए इस कनेक्टर को सबसे पहले कनेक्ट कर देता हूँ और उसके बाद नया स्पीकर भी डालेंगे। दोस्तों यहाँ पे देख सकते हो पूरा कंप्लीट हो चुका है। अभी ये पुराना स्पीकर था तो इसको छोड़ के अभी ये वाला नया स्पीकर डालेंगे। तो चलिए स्पीकर डालना बहुत ही ईजी है, सिंपली यहाँ पे रख के प्रेस कर देना है। तो देखिए कुछ इस प्रकार से इसको रख देता हूँ और उसके बाद इसको सिंपली प्रेस कर देता हूँ। देन यहाँ पे जो एंटीना का वायर निकाला था तो उसको भी जिस प्रकार से था उसी प्रकार से यहाँ पे फिक्स कर देंगे और ये काम जैसे ही हो जाता है हमारा काम सक्सेसफुली कंप्लीट हो जाएगा। दोस्तों देख सकते हो कि दोनों कंपोनेंट को रिप्लेस कर दिया हो। देन यहाँ पे थोड़ा सा पावर ऑन करके चेक कर लेंगे, क्योंकि बाई चांस अगर कुछ गड़बड़ आए तो बाद में फिर से निकलना पड़ेगा। तो उसके लिए सबसे पहले इसको ओपन करके चार्जिंग करके चेक कर लेंगे। तो देख सकते हो यहाँ पे फास्ट टर्बो चार्जिंग के साथ यहाँ पे हो रहा है और ये फ़ोन आराम से हैंगिंग कर सकते हो। तो देख सकते हो ये हमारा काम सक्सेसफुली हो चुका है। देन बॉडी को जिस तरीके से निकाला था ठीक उसी प्रकार से यहाँ पे वापस री इंस्टॉल कर देंगे। दोस्तों पूरा बॉडी यहाँ पे फिक्स कर दिया हो। देन यहाँ पे एक बार साउंड टेस्ट कर लेंगे। और इसके साथ ही साथ चार्ज लगा के भी चेक कर लेंगे कि चार्जिंग हो रहा है या फिर नहीं। तो यहाँ पे देख सकते हो चार्जिंग भी हो रहा है और यहाँ पे साउंड भी बहुत ही तेजी से आ रहा है। तो फाइनली जो काम हम करना चाहते थे तो वो सक्सेसफुली हो चुका है। तो दोस्तों आशा करता हूँ कि इस मोबाइल का चार्जिंग पोर्ट और स्पीकर को कैसे मैं रिप्लेस किया हूँ ये आपको पूरी तरीके से समझ में आ चुका है। तो आज का वीडियो से अगर आपको कुछ नया सीखने को मिले तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए और अगर आप फेसबुक से वीडियो को देख रहे हो तो पेज को भी फॉलो कर लीजिए। इस तरह का सेम कंटेंट दोनों पेज पे अपलोड करता हूँ, जैसे कि यूट्यूब और फेसबुक। तो फिलहाल आज के लिए इतना ही, मिलते हैं ऐसे ही कुछ इंटरेस्टिंग टॉपिक लेकर अगले वीडियो में। तब तक के लिए आप अच्छा रहिए, सुस्त रहिए, बाय बाय।